Welcome to your TSN English class, students. So today we'll start. You can say that the ninth video of this chapter, chapter number 7, Events, Tries, and O-Level. So we have read that in our previous video that किस तरह Events जो है Mr. McClary से Scott McClary से ये बोलता है that I want a blanket और I am allowed to wear this or I am allowed to put this blanket on me because I felt the weather is quite parky. Or you can say that वो objection के लिए भी पूछता है that if you have no objection, so could I put a blanket around my shoulders? Sir, it's a bit colder here. And let's see what happened after that. And McClary जो है वो उन्हें permission दे देते हैं that do it very fast or be quick about that. अब पढ़ते हैं at 10:51 AM what was going to happen over there. See 10:41 पे 10:51 पे यहाँ पर क्या हुआ है 10:51 AM Stephens was more than a little surprised to see a grey regulation blanket draped round Evans' shoulders and he frowned slightly and looked at the examinee more closely. But Evans, the pen still between his teeth, was staring just as vacantly as before, blankly beneath a blanket. Should Stephens report the slight irregularity? Anything at all fishy, hadn't Jackson said. He looked through the peephole once again, and even as he did so, Evans pulled the dirty blanket more closely to himself. Was he planning a sudden Batman leap to suffocate McClary in the blanket? Don't be daft. There was never any sun on this side of the prison, no heating either during the summer months, and it could get quite chilly in some of the cells. Stephens decided to revert his earlier every minute observation. अब इसमें क्या हुआ है students? When it was 10:51 AM जब सुबह के 10:51 हुए, at that time Stephen noticed that Evans had draped a grey regulation blanket round his shoulder. जैसे कि Stephens बार बार पीप होल में से झांक कर देख रहा था that everything is okay after every minute or 2 minutes, तो उसने अब देखा कि जो Evans है उसने अपने shoulders पर एक grey blanket ड्रेप कर रखा है. He frowned slightly. He frowned means make a face. उसके बाद उसने थोड़ा face बनाया slight and observe the examinee intentively. और उसके बाद उस examinee को देखा उसने intentively means closely. But he spotted no change in Evans' expression. But उसने ये देखा कि Evans जो है अपने मुंह में एक pen रखकर बैठा हुआ था. He is pretending like this कि जैसे वो कुछ सोच रहा है और something like that. अभी ऐसा कुछ उसे नहीं लग रहा था और इस तरीके का expression उसे नहीं feel हो रहा था और ऐसा लग रहा था उसी same expression में वो बैठा हुआ है. There could be anything under the blanket. Was it worth to be reported? तो वो कह रहा है कि blanket में but Evans the pen still between his teeth. Even के teeth में अभी भी pen था. वो staring just as vacantly as before. और जब भी वो उसे देख रहा था same वो ऐसा ही लग रहा था. Blankly beneath a blanket should Stephen report the slight irregularity. अब he वो कह रहा है कौन Stephen that he spotted no change in Evans' expression. उसने देखा कि Evans के expression में कोई बदलाव नहीं है. There could be anything under the blanket. Blanket के अंदर कुछ भी हो सकता है. Was it worth to be reported? क्या ये रिपोर्ट आगे मुझे गवर्नर तक या दूसरे जेल अथॉरिटीज तक पहुंचानी चाहिए? डिड नॉट जैक्सन आस्क हिम टू रिपोर्ट एनीथिंग फिशी? क्यों जैक्सन ने उस तक कुछ ऐसी रिपोर्ट नहीं पहुंचाई कि कुछ भी वहां पर ऐसा गलत हो रहा है, फिशी हो रहा है? ही अगेन पीप्ड इनसाइड थ्रू द पिन होल एंड फाउंड इवेंस पुलिंग द डर्टी ब्लैंकेट मोर क्लोजली टू हिमसेल्फ. और जब उसने देखा दोबारा पिन होल से, तो उसने देखा इवेंट्स जो है उस डर्टी ब्लैंकेट को उस तक और क्लोजली खुद तक ले गया. डिड ही हैव एनी प्लान टू सफोकेट McClary विथ हिज ब्लैंकेट? अब स्टीफन मन में सोच रहा है कि कहीं जो इवेंट्स है उसका ये प्लान तो नहीं है कि वो McClary को इस ब्लैंकेट से सफोकेट कर देगा. ही शुडंट बी डैफ्ट. क्या द सन
hardly appeared the side of the prison and it remained cold even during summer month. अब summer month में भी prison के जो cells हैं वहाँ तक इतनी sun की जो rays हैं वो नहीं आती है, तो क्या समर मंथ में भी इतना कोल्ड प्रिजन के जो सेल्स हैं वो है? सम ऑफ द सेल्स बिकम क्वाइट चिली, कुछ सेल्स में तो ठंडक बहुत ज़्यादा पड़ गई है. स्टीफन डिसाइडेड दैट ही वुड फॉलो हिज रूटीन ऑफ पीपिंग आफ्टर एवरी मिनट. अब स्टीफन ने ऑब्जर्व करा और ये माइंड में सोचा कि जिस तरह वो पहले झांक रहा था आफ्टर एवरी मिनट, वो हर मिनट में उस रूम को ऑब्जर्व करेगा ताकि उसे पता चल पाए कि एवरी मिनट वहाँ पर क्या एक्टिविटी परफॉर्म हो रही है. तो जेल के सेल्स में से वो बार बार झांक कर अब हर मिनट की एक्टिविटी को ऑब्जर्व करने की कोशिश करने के लिए उसने माइंड में अपने सोचा. At 11:20 AM, the receiver once more. And here, students, at 11:21 AM, this receiver once more crackled across the silence of the governor office. And McCleary informed Evans that only 5 minutes remained. The examination was almost over now, but something still gnawed away quietly in the governor's mind. He reached for the phone once more. Up. बिकॉज एग्जामिनेशन जो है वो हमने पढ़ा था 2 घंटे का ही होने वाला है ना. तो अब इट वॉज 11:20 AM, 9:20 हो चुके थे. द रिंग ऑफ द गवर्नर टेलीफोन ब्रोक द साइलेंस. उस वक्त साइलेंस में रिसीव वंस मोर क्रैकल्ड अक्रॉस द साइलेंस ऑफ गवर्नर ऑफिस. गवर्नर ऑफिस से वापस से टेलीफोन के आवाज़ आती है. मैक्लेरी टोल्ड इवेंस दैट ही वॉज लेफ्ट विथ ओनली 5 मिनट. मैक्लेरी इवेंस को कहते हैं कि अब उसके पास सिर्फ 5 मिनट और बचे हैं. तो द एग्जामिनेशन वॉज ओवर बट द गवर्नर वॉज स्टिल सस्पिशियस. एग्जाम होने में 5 मिनट ही बाकी हैं लेकिन गवर्नर के माइंड में अभी भी स्टिल नॉट अवे क्वाइटली इन द गवर्नर माइंड मीन्स गवर्नर वॉज क्वाइट सस्पिशियस. सो अ वर्ड इज रिटन ओवर हियर नॉट दैट इज मीन्स द गवर्नर वॉज क्वाइट सस्पिशियस. सो ही वॉज क्वाइट यू कैन से दैट सस्पिशियस. सो इस वक्त गवर्नर जो है वो बहुत ही ज़्यादा सस्पिशियस था, शक कर रहा था कि अब तक कुछ ऐसा नहीं हुआ है जिसकी वो आशंका जता रहा था. तो वॉट इज द प्लान ऑफ इवेंट्स कि वो भागने का क्या प्लान करने वाला है. सो ही रीच्ड फॉर द फोन वंस मोर. दैट इज वाई ही अगेन वेंट टू द टेलीफोन. इसलिए गवर्नर वापस टेलीफोन की तरफ गया. At 11:22 AM, Jackson called Stephens along the corridor. 11:20 AM पे Jackson ने Stephens को बुलाया corridor की तरफ. The governor had rung to instruct him. जो governor wanted to speak with him. तो जो governor है वो उससे बात करना चाहता था. Hurry man, make haste man. मतलब जल्दी करो man. Stephens picked up the phone apprehensively and listened to the rapidly spoken order. जो स्टीफन है was apprehensively while attending the call and kept his mind rapidly spoken orders. तो उसने जो spoken orders थे उनकी तरफ ध्यान दिया. So what was that? Stephen himself was to accompany McCleary to the main prison gates. Understood. अब उसने क्या बोला कि स्टीफन को ये order दिया जाता है was to order to टेक McCleary टू द मेन प्रिजन गेट. McCleary को मेन प्रिजन गेट तक लाया जाए. अंडरस्टूड कि आपको समझ आ गया. स्टीफन्स हैड टू इंश्योर दैट द डोर वॉज लॉक्ड प्रॉपरली आफ्टर McCleary. और स्टीफन को ही ये इंश्योर करना है कि McCleary के बाहर निकलने के बाद डोर्स को प्रॉपरली लॉक कर दिया जाए. After McCleary had come out of the cell, understood. McCleary के बाहर आने के बाद at 11:25 AM on the governor's heard the final exchanges. और 11:25 AM के बाद the sound of final exchanges fell into the governor ear. गवर्नर के कानों में final exchange की ध्वनि सुनाई दी. तो इस तरह students क्या हो रहा था, जेल में exam conduct हुआ. Now move on to the next page, that is your page number 81. McCleary, stop writing. Please silence. McCleary क्या बोल रहे हैं अब किसे बोल रहे हैं, इवेंस को. स्टॉप राइटिंग प्लीज. और उसे क्या कह रहे हैं, तुम लिखना अब बंद करो. McCleary पुट योर शीट्स इन ऑर्डर एंड सी दे आर करेक्टली नंबर. और फिर क्या कहा कि भाई तुम्हारी शीट्स को प्रॉपर ऑर्डर में जमा लो एंड यू शुड प्लेस योर शीट्स इन सीक्वेंस एंड चेक देयर नंबरिंग प्रॉपरली. स्क्रेपिंग ऑफ चेयर्स एंड टेबल्स. और उसके बाद स्क्रैपिंग मीन्स जो चेयर्स और टेबल हैं उनके खसकाने की आवाज़ आती है. एंड आफ्टर दैट इवेंस, थैंक यू वेरी मच सर. इवेंस उन्हें कहता है थैंक यू वेरी मच सर. McCleary, इट वॉज ऑल राइट वॉज इट. ठीक है. एंड आफ्टर दैट McCleary
All right was it. Evans, not too bad. तो मैकलेरी इवन से पूछ रहे हैं हाउ इज योर पेपर, कैसा हुआ तुम्हारा पेपर एंड ऑल दीज थिंग. तो इवेंस कहता है ज्यादा बुरा नहीं हुआ. मैकलेरी, गुड. मिस्टर स्टीफन्स, वेरी लाउड. और फिर क्या कहता है, गुड मिस्टर स्टीफन्स, और जोर से बोलता है. द गवर्नर हर्ड द डोर क्लैंग फॉर द लास्ट टाइम द एग्जामिनेशन वॉज ओवर. अब गवर्नर को डोर की क्लैंग की आवाज़ लास्ट टाइम आती है और एग्जामिनेशन जो है वो ख़त्म हो जाता है. नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. हाउ डिड ही गेट ऑन डू यू थिंक, आस्क्ड स्टीफन्स एज ही वॉक्ड बिसाइड मैकलेरी टू द मेन गेट्स. सो अब क्या हो रहा है कि द एग्जामिनेशन वॉज ओवर एंड हाउ वॉज इज एग्जाम अकॉर्डिंग टू यू. अब मैकलेरी से पूछते हैं कि भाई स्टीफन आस्क्ड मैकलेरी वाइल वॉकिंग विथ हिम टू द मेन गेट. अब स्टीफन जो है मैकलेरी को अकंपनी कर रहे हैं मेन गेट तक, तो उससे पूछते हुए जा रहे हैं कि आप बताइए कि एग्जामिनेशन कैसा था और क्या था. ऑच आई कैन थिंक ही इज डिस्गाइज्ड हिमसेल्फ. आई एम अफ्रेड हिज स्कॉट्स accent, his Scott accent seemed broader than ever, and his long black overcoat reaching almost to his knees fostered the illusion that he had suddenly grown slimmer. And उसके बाद अब क्या हो रहा है, स्टीफन्स पूछता है उससे कि उसका एग्जाम कैसा था एंड ऑल दी थिंग. ओ डोंट आई थिंक ही हैज चेंज हिमसेल्फ आई डाउट. तो वो कह रहा है कि ओ I don't think he has changed himself, I doubt. कि अब उसे डाउट हो रहा है कि शायद उसने अपने आप को बदल लिया है. His Scott accent seemed a little heavy and his black overcoat which was long enough to reach his knees creating an illusion that he had suddenly became slimmer. अब उसके माइंड में ये बात आ रही है कि कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा इसमें कुछ गड़बड़ लग रही है अपीयरेंस. किसकी अपीयरेंस में, मिस्टर मैकलेरी के. बिकॉज प्रीवियसली जब उसने मैकलेरी को देखा था तो उनका जो ब्लैक ओवरकोट था वो उनके नीज तक भी नहीं पहुंच रहा था, एंड अब वो कंफर्टेबली उनके नीज तक पहुंच रहा है. तो उसे ऐसा लग रहा है किसे, स्टीफन्स को, कि अब जो है मिस्टर मैकलेरी वो थोड़े से ऐसे स्लिम हो गए हैं कि उनका ओवरकोट नीचे तक आ रहा है. स्टीफन्स फेल्ट प्लीज दैट गवर्नर हैड आस्क्ड हिम एंड नॉट जैक्सन. स्टीफन बहुत प्लीज है कि गवर्नर जो है वॉज फीलिंग हिमसेल्फ अ बिट इम्पॉर्टेंट एज ही वॉज गिवन प्रेफरेंस टू अकंपनी मैकलेरी टू द गेट्स टू जैक्सन बाय द गवर्नर. कि स्टीफन बहुत प्लीज है कि गवर्नर ने जैक्सन को यहाँ नहीं भेजा मिस्टर मैकलेरी को कहने के लिए, और किसको भेजा है, स्टीफन्स को भेजा है टू सी मैकलेरी ऑफ द प्रमाइसिस. एंड नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. योर स्टूडेंट्स जस्ट अ मिनट. सो अब जो स्टीफन्स है वो क्यों खुश है कि गवर्नर ने किसको नहीं भेजा, जैक्सन को नहीं भेजा, स्टीफन्स को भेजा है सी ऑफ करने के लिए मैकलेरी को. नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट. एंड ऑल इन ऑल द मॉर्निंग हैड गॉन प्रिटी वेल, बट समथिंग स्टॉप्ड हिम फ्रॉम मेकिंग हिम हिज वे डायरेक्टली टू द कैंटीन फॉर अ बिलेटेड कप ऑफ कॉफी. ही वॉन्टेड टू टेक जस्ट वन लास्ट लुक ऑफ इवेंट्स. It was like a program he'd seen on TV. He had seen on TV about a woman who could never really convince herself that she'd locked the front door when she had gone to bed. Often she had got up 12:15, sometimes 20 times to check the bolts. अब क्या हो रहा है यहाँ पर students कि स्टीफन्स खुश तो हो रहा है कि चलो जैक्सन को नहीं भेजा है गवर्नर ने मुझे बराबर, बट देर वॉज अ अनयूजुअल थिंग हैपन इन द मॉर्निंग टिल नाउ. मॉर्निंग से लेकर अब तक एक अनयूजुअल चीज़ हुई है, बट ही वॉज फोर्स्ड बाय हिज नेचर टू मूव टू द इवेंट सेल इंस्टेड ऑफ गोइंग टू द कैंटीन फॉर अ बिलेटेड कप ऑफ कॉफी. कि वो मॉर्निंग से लेके क्या अनयूजुअल हुआ है कि वो ज़्यादातर कॉफ़ी पीने जाता है, बट अभी वो नहीं गया है कैंटीन में क्योंकि उसकी ड्यूटी थी यहाँ पर. एंड ही डिसाइडेड टू चेक इवेंट्स वन लास्ट टाइम, और वो इवेंट्स को लास्ट टाइम देखना चाहता था. इट वॉज हैपनिंग इन मैनर लाइक इन अ टीवी सीरियल ही हैड वॉच्ड इन विच अ Women through had locked the door, got up several times during night to check it as should not
कन्विंस हरसेल्फ दैट शी हैड ऑलरेडी लॉक द फ्रंट डोर. सो इस तरह वो एक स्टोरी के बारे में बात कर रहे हैं कि टीवी सीरियल में एक औरत जो है वो किस तरह लॉक को डोर डोर के को लॉक कर देती है, फिर भी वो कन्विंस नहीं हो पाती कि उसने वो डॉग डोर को लॉक कर दिया है क्या, क्योंकि चेक द बोल्ट 20 टाइम टू चेक द बोल्ट्स, क्योंकि इसीलिए वो काफ़ी बार बोल्ट्स को चेक करने या लॉक को चेक करने जाती है बिकॉज उसका डेली का काम होता है. ही री एंटर्ड द डी विंग, मेड हिज वे अलोंग टू इवन सेल एंड open the peephole once more. Oh no, cries. No, there sprawled back in Evans' chair was a man. For semi-second Stephen thought it was must be Evans, a grey regulation blanket slipping from his shoulder, the front off. अब क्या बोल रहा है? अब मिस्टर स्टीफन्स जो है वो वापस डीविंग में जाते हैं एंड रीज इन फ्रंट ऑफ इवन सेल, इवन के सेल के पास, एंड लॉक्ड इन टू द पीप होल वंस मोर एंड लुक्ड. अब पीप होल में से वापस इवेंस के सेल में झांकते हैं कि देखते हैं कि इवेंस क्या कर रहा है. ओ नो, ओ माय गॉड नो, ही सॉ दैट इवेंस चेयर अ मैन. फॉर द हाफ पार्ट ऑफ अ सेकंड ही मिसटुक हिम इवेंस. वो कह रहा है कि कुछ आधे पार्ट को लेके उसने समझ लिया था कि वो इवेंस है. फ्रॉम हुज शोल्डर अ ग्रे रेगुलेशन ब्लैंकेट वॉज स्लिपिंग, जिसके शोल्डर से जो ग्रे ब्लैंकेट है वो स्लिप हो रहा था. द फ्रंट ऑफ हिज क्लोजली क्रैप्ड रैंडमली टफ्टेड हेयर डिप्ड इन डार्क रेड ब्लड विच हैड already dripped through the small black beard. The blood was beginning to spread horribly over the white clerical collar and down on the floor in front of the clerk. और अब जो है क्या हुआ है students, move on to next page. कि जो यहाँ पर जो सीन है वो ऐसा है कि जो स्टीफन्स है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया है because he felt that कि मिस्टर जो है इवेंस वो वहाँ से जा चुके हैं एंड इरेगुलरली टफ्ड हिज अवॉश विथ फियर्स रेड ब्लड एंड ड्रिप्ड ऑलरेडी थ्रू द स्मॉल ब्लैक बियर्ड. की मिस्टर जो मैक्लरी है उनकी बियर्ड से ब्लड बह रहा है एंड वॉज नाउ इवन स्प्रेडिंग हॉरिबली ओवर हिज वाइट क्लैरिकल कॉलर, और वो उनकी वाइट क्लैरिकल कॉलर पर आ गया डाउन इन टू द ब्लैक क्लैरिकल फ्रंट. एंड स्टीफन शाउटेड वाइडली फॉर जैक्सन एंड द वर्ड्स अपीयर टू पेनिट्रेट द कर्टेन ऑफ ब्लड दैट वील्ड मैक्लरी ईयर्स. फॉर द मिनिस्टर हैंड फेल्ट फीबली फॉर अ हैंकरचीफ फ्रॉम हिज पॉकेट एंड हेल्ड इट टू हिज ब्लीडिंग हेड, द ब्लड सीपिंग स्लोली थ्रू द वाइट लिनन. ही गेव अ लॉन्ग लो मोन, ट्राई टू स्पीक बट हिज वॉइस trailed away, and by time Jackson had arrived and dispatched Stephens to ring the police and the ambulance, the handkerchief was sticky, squelchy and was off cloth. और इस तरह मिस्टर जो मैक्लरी थे उन के सर से खून बह रहा था, पूरी बॉडी पे, उनके कपड़ों पे, हैंकरचीफ पे, सब जगह आ रहा था, और स्टीफन्स की तो जैसे बोलती ही बंद हो गई थी. एंड आफ्टर दैट मोमेंट जब तक जैक्सन पहुंचा, बाय द टाइम जैक्सन हैड अराइव्ड, और जब उसने स्टीफन्स को डिस्पैच करने के लिए बोला कि भाई एम्बुलेंस बुलाओ, ये द हैंकरचीफ वाज स्टिकी, पूरा हैंकरचीफ खून से भर चुका था, स्क्वेल्ची वॉच ऑफ क्लॉथ, और पूरी तरह वो सन गया था. And students, we'll continue the next part of our chapter in our next video. Till then, stay safe and start reading this chapter and practice it, okay?